بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين. پچھلی نشست میں ہم نے توبہ کے حوالے سے گفتگو کا آغاز کیا تھا، آج انشاءاللہ اسی موضوع کو ہم لے کے آگے چلیں گے. قرآن مجید میں یہ بات فرمائی گئی کہ الا یعلم من خلق، کیا بھلا وہ نہیں جانے گا جس نے پیدا کیا ہے. وہو اللطیف الخبیر، اور وہ بہت باریک بین ہے اور اپنے بندوں کے معاملات سے خوب باخبر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا اور وہ جانتے ہیں کہ انسانوں کے اندر کیا کمزوریاں ہیں، کیا کوتاہیاں ہیں. قرآن مجید میں قصہ آدم و ابلیس متعدد جگہوں پر بیان کیا گیا. سورہ طٰہٰ میں جہاں اس کو بیان کیا گیا، اس کی آیت نمبر 115 میں ایک بہت اہم بات بیان فرمائی گئی کہ وَلَقَدْ أَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَا وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، ہم نے آدم سے اس سے پہلے ایک عہد لیا لیکن وہ بھول گئے اور ہم نے ان کے اندر عزم نہیں پایا، پختگی نہیں پائی. اس کے دو ترجمے کیے گئے ہیں. ایک مطلب تو اس کا یہ لیا گیا ہے کہ جو انہوں نے کوتاہی کی تھی، جو معصیت ان سے ہوئی تھی، یہ کوئی ارادی فعل نہیں تھا، کوئی عزم جزم کے ساتھ نہیں کیا گیا تھا بلکہ بھول گئے. اور دوسرا ترجمہ اس کا یہی کیا گیا ہے کہ آدم کو ہم نے پیدا کیا اور آدم کے اندر جو ایک بنیادی کمی ہے وہ یہ ہے کہ وہ بھول جاتا ہے، اور دوسری یہ ہے کہ اس کے اندر ارادے کی پختگی نہیں ہے. انسان بھول بھی جاتا ہے اور انسان جو ہے وہ قائم نہیں رہ پاتا، استقامت کے ساتھ کھڑا نہیں رہ پاتا. اسی لیے سورہ فصلت کی آیت نمبر 6 میں فرمایا کہ فاستقیموا الیہ واستغفروا، کہ اہل ایمان اللہ تعالیٰ کی طرف یکسو رہو، استقامت کی طرح اس کی طرف جو ہے جھکے رہو اور استغفار کرتے رہو. یعنی دین میں استقامت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان سے گناہ نہ ہو، انسان سے کوتاہی نہ ہو اور انسان بالکل ایک سنگل پلین پہ اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو وابستہ رکھے، یہ ممکن نہیں ہے. تو گویا اللہ تعالیٰ کے حوالے سے ہماری اوپر جو ذمہ داری آتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف یکسو رہیں، اسی کو استقامت کہا جاتا ہے. لیکن یہ بہرحال ہمارے بس میں نہیں ہے، ہم پھسل جاتے ہیں، ہم غفلت کے شکار ہو جاتے ہیں، ہم معصیت کے شکار ہو جاتے ہیں. اسی وجہ سے استقامت کے پیکج کا لازمی حصہ ہے استغفار، کہ جب بھی انسان کوتاہی کا شکار ہو، انسان سے گناہ سرزد ہو، تو وہ اللہ کی طرف پلٹے. جیسے میں نے عرض کیا کہ دو بنیادی کمزوریاں سیدنا آدم علیہ السلام کی بیان کی جو نسل آدم میں بھی چلی آ رہی ہیں، کہ ایک تو یہ بھول جاتا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ یہ عزیمت کے ساتھ کھڑا نہیں رہ پاتا. تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے گویا دو چیزیں عطا کیں. وہ سورہ بقرہ کے شروع میں آیت نمبر 37 اور 38 میں وہ دونوں باتیں بیان کر دی گئیں. ایک تو بات یہ بیان کی گئی کہ فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ انہ هو التواب الرحیم، کہ انسان گناہ کر لیتا ہے، انسان بھول جاتا ہے، تو اس کے لیے طریقہ کیا ہے کہ استغفار. جب آدم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہو گئی اور ان کے اندر ندامت پیدا ہوئی، تو اللہ تعالیٰ نے ہی ان کو کچھ کلمات القا کر دیے، کچھ کلمات سجھا دیے، جس کے ذریعے انہوں نے اللہ تعالیٰ کو پکارا. وہ کلمات بھی خود قرآن مجید میں بیان ہو گئے کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اور دوسری چیز جو دی گئی ہے وہ اللہ کی یاد ہے، اللہ کا پیغام ہے. قلنا اہبطوا منہا جمیعا فاما یأتینکم منی ہدن فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. دوسری چیز اللہ کا پیغام ہے، اللہ کی یاد ہے. تو عام طور پہ ہم سے دو ہی طرح کی کوتاہیاں ہوتی ہیں، ایک معصیت اور ایک غفلت. ہم گناہوں کا شکار ہو جاتے ہیں اور ہم غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں. اس کے لیے ہمیں دیا گیا ہے کہ اللہ کا کلام، قرآن مجید، اللہ کی یاد، اس کو قائم رکھیں، اور جو استغفار ہے، جو توبہ ہے، اس کو ہم مضبوطی سے پکڑے رکھیں. اسی لیے یہ بات خیال کرنا کہ ہم سے گناہ نہیں ہوں گے، ہم سے کوتاہی نہیں ہوگی،
और हम कोई ऐसी स्टेट अचीव कर लेंगे कि जब हम गुनाह ही ना करें, ये मुमकिन नहीं है। इसीलिए सही मुस्लिम की एक रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि उस हस्ती की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, लौलम तुज़निबू, अगर ऐसा हो जाए कि तुम गुनाह ही ना करो, तुमसे किसी गुनाह का सुदूर ही ना हो, लज़हबल्लाहु बिकुम, तो अल्लाह ताला तुम सबको ले जाए, वलजा बिकौमिन युज़निबूना फ़यस्तग़फिरूनल्लाह फ़यग़फिरुलहुम, और अल्लाह ताला कुछ ऐसे लोगों को ले आए जो गुनाह करें और गुनाह करने के बाद इस्तग़फार करें, अल्लाह की जनाब में रुजू करें और फिर अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत कर दे। यानी गोया अगर कुछ लोग ऐसे पैदा हो जाएं कि जो गुनाह ही ना करें, तो गोया ये तो अल्लाह ताला की पूरी स्कीम को ही बातिल कर देने वाली बात है। ये मुमकिन नहीं है कि इंसान हो और वो गुनाहों से पूरी तरह पाक हो जाए। तो इंसान से गुनाह तो होंगे, कोताहियाँ तो होंगी, लेकिन चाहिए कि इंसान पलट पलट के आए, रुजू करे। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मुख्तलिफ अलकाब हैं या सिफाती नाम जो सही रिवायात में आए हैं, उनमें एक है कि ये नबी रहमा है और ये नबी तौबा है, कि ये रहमत के नबी हैं, इनको रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा गया है, और उसी रहमत का मज़हर है कि अल्लाह ताला ने उनको तौबा का नबी बनाकर भेजा है, कि ये नबी तौबा हैं जो तौबा की मुनादी करने वाले हैं। ये बात आपको मालूम होगी कि मज़ाहिब के अंदर गुनाहों के हवाले से बहुत इंतहाई तसव्वुरात पाए जाते हैं। एक तसव्वुर हिंदुओं के कुछ फ़िरकों में पाया जाता है कि जब इंसान गुनाह कर लेता है, उससे गुनाह का सुदूर हो जाता है, तो वो भ्रष्ट हो जाता है, जो वो नापाक हो जाता है, और फिर चाहे 100 मरतबा भी वो गंगा नहा ले, वो पाक नहीं हो सकता, अब वो गुनाह उससे दूर नहीं हो सकता। एक इंतहा ये है। दूसरी इंतहा वो है कि जो ईसाइयों के कुछ फ़िरकों के अंदर पैदा हो गई कि कोई बात नहीं है, इंसान गुनाह करता रहे, कोताहियाँ करता रहे, कबायर का इर्तकाब भी करता रहे, लेकिन उन्होंने एक कन्फेशन का इदारा कायम कर रखा हुआ है कि बस वो आए और पादरी के हुजूर में आकर कन्फेस कर ले तो उसके तमाम गुनाह जो हैं वो माफ़ हो जाएंगे। तो ये दो इंतहाएँ हैं, एक तरफ ये है कि गुनाह किसी तरीके से भी ज़ायल नहीं हो सकता उसका असर, और दूसरी इंतहा ये है कि कोई मसला ही नहीं है, जो चाहो गुनाह करते रहो, बस अटोनमेंट के अकीदे को मान लो, कफ़ारे के अकीदे को मान लो कि अल्लाह ताला ने अपने सुलभी बेटे को ज़मीन पर भेजा और उसने तमाम इंसानों के गुनाहों को अपने सर ले लिया, अब बस तुम्हें अपने गुनाहों को बख्शवाने के लिए बस ये काफ़ी है कि बस गुनाहों का एतराफ़ कर लो और उसको जो है आसमानी बाप का जो है वो बेटा मानकर उस पर ईमान ले आओ। तो दीन का जो मामला है वो इसके दरमियान में है। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान से कोताही हो जाती है, वो गुनाहों का इर्तिकाब कर बैठता है, लेकिन जब वो अल्लाह की जनाब में रुजू करता है, पलटता है, तो अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा खुशी होती। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ रिवायतों में इस बात को बहुत खूबी से बयान किया। सही मुस्लिम की रिवायत है कि अल्लाहु अशद्दु फरहम बितौबति अब्दिही हीन यतूबु इलैही, कि अल्लाह ताला को अपने बंदे की तौबा से इससे कहीं ज़्यादा खुशी होती है जब उसका बंदा उसकी तरफ पलटता है, बिन अहदिकुम, जितनी खुशी तुम में से किसी आदमी को होती है, काना अला राहिलतिही बिअर्दि फलातिन, कि जो किसी बियाबान जंगल में हो और उसके साथ उसकी ऊँटनी हो, उसकी सवारी हो, और फन फलतत मिन हो, और एकदम वो देखे कि उसकी जो सवारी है वो उससे खोई गई, उससे गुम हो गई, वालैहा ताअमुहु व शराबुहु, और वो जो उसकी सवारी है उसी पर उसकी रीस्त का सामान है, खाना पीना है, एक दूर जंगल बयाबान में है और कुल मताए रीस्त उस ऊँटनी के ऊपर मौजूद है, और वो ऊँटनी उससे गुम हो जाए, और फिर वो दीवाना वार उसकी तलाश में यहाँ वहाँ फिरता रहे लेकिन वो उसको ऊँटनी मिल के ना दे। फ़ाता शजरतन फस्तजा फ़ी ज़िल्लिहा वक़द अयसा मिन राहिलतिही, तो वो आदमी बिल्कुल थक हार कर, मायूस होकर एक दरख्त की छाँवों पे आके लेट जाए और गोया वो अपनी मौत का इंतज़ार कर रहा है। फ़बैनमा हुआ कज़ालिक इज़ हुआ बिहा क़ाइमतन इंदहू, और वो इसी हाल में था, उसकी कोई आँख लगी और एकदम वो आँख खोलता है तो क्या देखता है कि वो सवारी जिस पर उसका सारा असबाब था उसके पास ही खड़ी हुई है। फ़अख़ज़ बिख़िताम्हा, और वो उसकी लगाम पकड़ता है, सुम्म क़ाल फ़ी शिद्दतिल फ़रह, और एक खुशी की शिद्दत से
बिल्कुल जैसे जो इंसान कहते हैं ना कि भरते हुए वो ये कलिमात कहता है कि अल्लाहुम्मा अंता अब्दी व अना रब्बुक, यानी कहना तो वो चाहता था कि अल्लाहुम्मा अंता रब्बी व अना अब्दुक, कि अल्लाह तू मेरा रब है और मैं तेरा बंदा हूँ, लेकिन ऐसी शादी मर्द की कैफियत उस पर तारी होती है कि वो ये कह बैठता है कि अल्लाह तू मेरा बंदा है और मैं तेरा रब हूँ। अख्ता मिन शिद्दत अल फरह, कि ये इतनी शिद्दत उसके अंदर पैदा होती है फरहत की, खुशी की, कि उसकी वजह से उसकी ज़बान से ये कलिमात निकल जाते हैं। तो गोया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया बिल्कुल जैसे तस्वीर खींच के बता दी कि जितनी खुशी उस आदमी को होती है जो आदमी अपनी जान से मायूस हो जाता है और दोबारा अपनी ऊँटनी पाकर जितनी खुशी होती है, अल्लाह ताला को अपने बंदे की तौबा पर उससे कहीं ज़्यादा खुशी होती। सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम ने भी इसको एक मिसाल से बयान किया कि देखो एक चरवाहा होता है, उसकी 100 भेड़ें होती हैं, लेकिन एक भेड़ अगर खोई जाए, कहीं रुखसत हो जाए, तो वो 99 भेड़ों को भूल जाता है, उस एक भेड़ की तलाश में निकल जाता है, और जब वो उसको भेड़ मिलती है तो किस तरह खुशी खुशी अपने कंधे पे उठाकर उसको लेकर आता है। तो गोया अल्लाह ताला को भी अपनी खोई हुई भेड़ की जो वापसी है उस पर इतनी ही खुशी होती है, ऐसी ही राहत होती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो तौबा है, ये कोई ऐसा वक्त भी आता है कि इंसान इस तौबा से मायूस हो जाए, ये ख्याल करे कि मेरे गुनाह जो हैं वो तो बहुत ज़्यादा हैं, अब ज़ाहरी बात है तौबा का इम्कान नहीं है। इस बात को भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक किस्से के ज़रिए वाज़े किया। ये रिवायत भी मुत्तफ़क़ अलैह रिवायत है कि जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो लोग जो तुमसे पहले थे, तुम पहली उम्मतों में से एक साहिब थे जिन्होंने 99 कत्ल कर दिए। ज़ाहिर बात है एक कत्ल भी ऐसा है कि अल्लाह कुरान मजीद कहता है कि जो आदमी किसी एक नफ्स को कत्ल करता है उसने गोया पूरी इंसानियत को कत्ल किया, और इस आदमी ने 99 कत्ल किए। अब उसके अंदर नदामत पैदा हुई तो उसने पूछा कि मुझे बताया जाए कि ज़मीन वालों में सबसे बड़ा आलिम कौन है। फदुल्ला अला राहिबिन, तो उसकी रहनुमाई एक राहिब की तरफ कर दी जाती है, एक अल्लाह वाले की तरफ कर दी जाती है। राहिब ज़ाहरी बात है उसके अंदर तो वैसे ही खौफ का अंसर बहुत ज़्यादा होता है और इल्म दीन में पुख्तगी नहीं होती। उसके पास आया और उसने कहा कि भाई मैंने 99 कत्ल मुझसे हो गए हैं, फ़हल लहू मिन तौबा, तो उसने पूछा क्या उसके लिए तौबा का इम्कान बाकी है अब। फ़काल, तो उसने कहा कि नहीं, कोई इम्कान नहीं है, ज़ाहिर बात है एक कत्ल भी इंसान को जहन्नुम में बनाने के लिए काफ़ी है, तुमने 99 कत्ल कर लिए हैं इसलिए तुम्हारे लिए तौबा का कोई इम्कान नहीं। तो वो आदमी गुस्से में आकर उस राहिब को भी कत्ल कर देता है और गोया 100 का आदत पूरा कर देता है, यानी कत्ल की सेंचुरी पूरी कर देता है। लेकिन फिर उसके अंदर जो है वो नदामत पैदा होती है और वो फिर पूछता है कि मुझे बताया जाए कि कौन सबसे बड़ा आलिम है इस वक्त रूए ज़मीन पर। तो उसको बताया जाता है कि फ़लाँ आलिम है, तुम उसके पास जाओ, और उससे आकर यही बात कहता है कि मुझसे 99 कत्ल हो गए हैं, क्या मेरे लिए तौबा का इम्कान है। तो वो आलिम जो जवाब देता है वो बहुत खूबसूरत है। उस वो आलिम ये कहता है कि वमई यखूलु बैनहु व बैन तौबा, क्या चीज़ है जो उसके और तौबा के दरमियान हायल है। कुछ भी हायल नहीं है, इंसान और तौबा के दरमियान बस उसका नफ्स हायल है और कोई चीज़ हायल नहीं है। बिल्कुल तुम तौबा कर लो, चाहे तुमने 100 कत्ल भी किए हैं तब भी अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ कर देंगे। लेकिन उसके साथ उन्होंने कुछ और बातें भी बताई उस आलिम ने। उन्होंने कहा कि भाई इस ज़मीन से, इस जगह से जहाँ तुम रहते हो यहाँ से चले जाओ, और फला फला जो है वो ज़मीन पे जाओ, फला जगह पर जाओ कि फ़इन्ना बिहा उनासन याबुदून अल्लाह ताला, कि वहाँ अल्लाह के कुछ बंदे हैं जो अल्लाह की बंदगी करते हैं, और वहाँ चले जाओ उनके साथ अल्लाह की बंदगी करो, और इस ज़मीन पर मत लौटना कि जो बुरे लोगों की ज़मीन है जो तुम्हें गोया बार बार तौबा को तोड़ने पर मजबूर करती है। तो इससे ये बात भी वाज़े होती है कि बाज़ औक़ात तौबा के पैकेज का ये हिस्सा होता है कि आदमी उस माहौल को छोड़ दे, उस जगह को छोड़ दे, उन ख्यालात को छोड़ दे, ऐसी जगह कि जहाँ पर गुनाह होते हैं उनको छोड़ दे ताकि उसकी तौबा मुकम्मल हो। रिवायत तवील है, उसके बाद आता है कि वो साहिब वहाँ से चल पड़े उस ज़मीन की तरफ जिसकी तरफ उस आलिम ने कहा था, और रस्ते में ही थे कि उनकी मौत का वक्त आ गया। तो गोया दोनों फरिश्ते आ गए, अजाब का फरिश्ता भी आ गया और रहमत का फरिश्ता भी आ गया उनकी जान कब्ज करने के लिए, और उनके दरमियान तनाज़ा पैदा हो गया। जो रहमत, जो अजाब का फरिश्ता था, उसने कहा कि भाई इस शख्स ने अभी तक कोई नेक अमल नहीं किया, कोई भला काम नहीं किया, अब तक गुनाहों में इसकी ज़िंदगी गुजरी। और जो रहमत का फरिश्ता था
उसने कहा कि नहीं भाई, ये तो अल्लाह की तरफ रुजू करके आ रहा था और तौबा इसने कर ली थी। तो रिवायत में आता है कि अल्लाह ताला एक और फरिश्ते को बीच में भेजेंगे जो एक मीडिएशन कराएगा, और वो ये कहेगा कि देखो तुम ऐसा करो कि ज़मीन को माप लो, अगर तो जिस ज़मीन की तरफ वो आ रहा था उस तरफ जो है वो अभी ज़्यादा है, और जिस तरफ वो जा रहा था उस तरफ कम है, तो फिर जो है अज़ाब का फरिश्ता ले जाए, और अगर वो दूसरी ज़मीन की तरफ करीब है तो रहमत का फरिश्ता जो है उसकी जान कब्ज़ कर ले। तो एक रिवायत में मज़ीद ये अल्फाज भी आते हैं कि अल्लाह ताला ने वही की, फ़ाउहल्लाहु ताला इला हाज़िही अन तबाअदी, अल्लाह ताला ने वही की इस ज़मीन की तरफ के वो दूर हो जाए, व इला हाज़िही अन तक़र्रबी, और जो रहमत वाली जो जगह थी, जो खैर की ज़मीन थी, उसकी तरफ वही की कि वो करीब हो जाए। यानी ये भी अल्लाह ताला ने एक और इंतज़ाम कर दिया। इससे ये बात मालूम होती है कि जब इंसान नियत कर ले, इरादा कर ले, अल्लाह की तरफ बढ़ने लगे, तो अल्लाह ताला गोया ख़ुद इंसान की रहनुमाई करते हैं, इंसान के लिए रहमत के गोया बहाने फराहम कर देते हैं। तो गोया फिर ऐसा ही किया गया, और जब ज़मीन को मापा गया तो गोया वो उस तरफ ज़्यादा करीब थी, एक बालिश्त भर उस ज़मीन की तरफ ज़्यादा करीब थी, जो अच्छी ज़मीन थी, जो भली ज़मीन थी, तो फिर रहमत के फरिश्ते ने उसकी जान कब्ज़ कर ली। तो इससे बात वाज़ेह हो जाती है कि इंसान को कभी भी तौबा के बारे में मायूस नहीं होना चाहिए, और हमें भी किसी आदमी को बड़े बड़े गुनाहों में मुलव्विस देखकर ये नहीं कहना चाहिए कि ये गौन केस है, इसकी तौबा कबूल नहीं हो सकती, इसकी इस्लाह नहीं हो सकती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर बहुत सख्ती से बात की। सही मुस्लिम की रिवायत है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इन रजुलन काल, एक साहिब ने कहा, वल्लाहि ला यग़फिरुल्लाहु लिफुलान, कि अल्लाह की कसम अल्लाह ताला फ़लाँ शख्स की तो मग़फ़िरत करेगा ही नहीं, मुमकिन ही नहीं है कि फ़लाँ आदमी की मग़फ़िरत हो। वइन्ना अल्लाह ताला काल, जबकि अल्लाह ताला ने ये बात सुनी तो अल्लाह ताला ने ये बात फरमाई, मंज़ल्लज़ी यतअल्ला अलैया अल्ला अग़फ़िर लिफ़ुलान, कौन है जो मुझ पर सरकशी करता है, कौन है जो मेरे बारे में इतनी अथॉरिटी से ये बात करता है कि मैं फ़लाँ शख्स की मग़फ़िरत नहीं करूँगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़ैन्नी कद गफ़रतु लिफ़ुलान व अहबतु अमलक, कि मैंने तो फ़लाँ आदमी जिसके बारे में तुमने कहा था कि अल्लाह ताला उसकी तौबा हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे, उसको तो मैंने माफ़ कर दिया और तुम्हारे तमाम आमाल को मैंने ज़ाय कर दिया। तो हमें डरना चाहिए इस बात से, और असल बात यही है कि इस्तिग़फ़ार और तौबा यही वो पोजिशन है जिसे हमें इख्तियार करना है, चूँकि जब इंसान तौबा करता है, इस्तिग़फ़ार करता है, तो ये बात मानता है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अज़नबा अब्दुन ज़म्बन, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह मेरे बंदे ने गुनाह किया, फ़काल, और उसके बाद उसने कहा, अल्लाहुम्मग़फिरली ज़म्बी, ए अल्लाह तू मेरे गुनाह माफ़ कर दे। फ़काल तबारक व तआला, तो अल्लाह ताला ने जब ये बात सुनी तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अज़नबा अब्दी ज़म्बन, मेरे बंदे से एक गुनाह हो गया, فَعَلِمَ أَنَّ لَهُ رَبًّا يَغْفِرُ الذَّنْبَ وَيَأْخُذُ بِالذَّنْبِ, और उसने ये बात जान ली कि उसका एक रब है जो चाहे तो गुनाहों पे पकड़ ले और चाहे तो गुनाहों पर बख्श दे। ये है असल में बंदगी की पोजीशन, कि गुनाह हो गया और अब वो अल्लाह की जनाब में तौबा कर रहा है और ये कह रहा है कि ऐ अल्लाह मुझसे गुनाह हो गया है तो तू मेरी मग़फ़िरत कर दे। तो हमें चाहिए कि जो तौबा है और जो इस्तिग़फ़ार के सीग़े हैं हम उसको इख्तियार करें, क्योंकि इस्तिग़फ़ार एक ऐसी चीज़ है कि जो हमें रोज़मर्रा करते रहनी है। ऐसा नहीं है कि हमें कोई मुतय्यन गुनाह अपना याद हो तब हम जो है वो तौबा और इस्तिग़फ़ार करें। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को समझने, उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। वाख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।